بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس. انٹروڈکشن ٹو پروگرامنگ یوزنگ سی پلس پلس کی ویڈیو سیریز کے اس ویڈیو کے ساتھ میں ہوں محمد صفدر ڈوگر. ویورس, اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو پراپر ملتی رہے. تو میرے چینل کا جو ایڈریس ہے وہ ہے جی www.youtube.com/صفدر ڈوگر. تو ویور سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیکچر. آج کے لیکچر کے اندر جو ٹاپک ہم کور کریں گے وہ ہے جی اف سٹیٹمنٹ ان سی لینگویج. اف سٹیٹمنٹ کو سی لینگویج کے اندر ہم کیسے یوز کرتے ہیں, اف سٹیٹمنٹ کیا ہوتی ہے, تو دیکھتے ہیں جی اس کو. دا اف سٹیٹمنٹ از دا سمپلسٹ فارم آف سلیکشن اسٹرکچر. اٹ از اے ڈیسیجن میکنگ اسٹیٹمنٹ. اٹ از یوز ٹو ایگزیکیوٹ اوور ٹو اگنور اے اسٹیٹمنٹ اور سیٹ آف اسٹیٹمنٹ آفٹر ٹیسٹنگ اے کنڈیشن. اف دا گیون کنڈیشن از ٹرو, the statement or set of statement following the if statement is executed. If the given condition is false, the statement or set of statement following the if statement is ignored and control transferred to the statement that come after the if statement. Mean ke if jo hai na hamari ek simple statement hai, if ke agar hum condition lagate hain, agar wo condition true hai to hamari statement ya set of statement execute ho jayegi. Agar hamari wo statement true nahi hoti to aapko usko ignore karna padega, آپ پروگرام کے باقی حصے پہ چلے جائیں گے. تو اس کا پہلے سنٹیکس چیک کر لیتے ہیں. سنٹیکس کا دو طرح کے ہوتا ہے, سمپل یعنی کہ اف کنڈیشن اور اس کے بعد سٹیٹمنٹ. اگر آپ نے ایک ہی سٹیٹمنٹ ایگزیکیوٹ کرانی ہے تو اس کے بعد کنڈیشن کے بعد سٹیٹمنٹ لکھ دیں گے. اگر آپ کو ہم نے ایک سے زیادہ سٹیٹمنٹ ایگزیکیوٹ کرانی ہے تو پھر کیا آ جائے گا, اف اس کے بعد کنڈیشن, بریس کے اندر سٹیٹمنٹ 1, سٹیٹمنٹ 2, ڈاٹ ڈاٹ ڈاٹ, سٹیٹمنٹ n, جتنی بھی آپ نے سٹیٹمنٹ لگانی ہے لگا دیں گے. اگر ہماری یہ کنڈیشن ٹرو ہوتی ہے, جتنی بھی سٹیٹمنٹ ہیں یہ ساری جو ہے نا وہ ایگزیکیوٹ ہو جائے گی. اس کا سنٹیکس سوری فلو چارٹ چیک کرتے ہیں. فلو چارٹ میں یہ ہے کہ اوپر سے آئے کنڈیشن چیک رہی, اف دا کنڈیشن از ٹرو, اگر آپ کی کنڈیشن ٹرو ہے تو کنڈیشنل کوڈ جو ہے نا جو جس جو بیس کرتا ہے کہ یہ کنڈیشن ٹرو ہو یہ کوڈ چلے تو وہ کوڈ ایگزیکیوٹ ہو جائے گا. بٹ اگر آپ کی کنڈیشن جو ہے نا فالس ہو جاتی ہے تو آپ پروگرام سے باہر جو ہے نا وہ موو کر جائیں گے. اس کے بعد اس کی لمیٹیشن ہوتی ہے. آل دو اف اسٹیٹمنٹ از دا سمپلسٹ فارم آف سلیکشن اسٹرکچر بٹ اٹ از یوز is limited in program. اس کا یوز جو ہے نا لمیٹیڈ ہوتا ہے. اٹ ایگزیکیوٹ اے اسٹیٹمنٹ اوور سیٹ آف اسٹیٹمنٹ اف دا گیون کنڈیشن از ٹرو. اگر آپ کی اسٹیٹمنٹ کنڈیشن ٹرو ہے تو ایک اسٹیٹمنٹ یا سیٹ آف اسٹیٹمنٹ ایگزیکیوٹ ہو جائے گی. بٹ اف دا کنڈیشن از فالس دین نو آلٹرنیٹ ایکشن از پرفارم. اٹ مین دا سمپل اف اسٹیٹمنٹ کین ناٹ بی یوزڈ فار میکنگ ٹو وے ڈیسیجن. یہ ون وے ڈیسیجن ہوتا ہے, یعنی کہ اگر آپ کی کنڈیشن ٹرو ہے تو کچھ نہ کچھ یعنی کہ ایگزیکیوٹ ہو جائے گا, بٹ اگر آپ کی کنڈیشن ٹرو نہیں ہے تو کچھ بھی ایگزیکیوٹ نہیں ہوگا. اس کے لیے پروگرام ہے, جیسے پروگرام یہ ہے کہ رائٹ اے پروگرام دیٹ ڈٹرمن دا نمبر از ایون اوور آڈ. اب اگر اس پروگرام کو دیکھتے ہیں, ہم نے ویریبل یا انٹ این ہے, سی آؤٹ انٹر نمبر, ہم نے نمبر انٹر کر دیا. اف این کو ٹو پہ ڈیوائڈ کیا جائے تو زیرو آ جائے تو وہ نمبر کیا ہوتا ہے جی, وہ ایون ہے. اس کو پروگرام کو چلا کے دیکھتے ہیں. یہاں پہ جیسے میں نے یہاں پہ کیا جی انٹ این ہے اور یہاں پہ کر دیں گے جی سی آؤٹ انٹر. If اگر تو n کو 2 پہ ڈیوائڈ کرتے ہیں اور ریمائنڈر کس کے برابر رہتا ہے, زیرو آ جاتا ہے. سی آؤٹ نمبر از ایون. اب دیکھیں میں اس پروگرام کو رن کرتا ہوں, میں ایک نمبر دیتا ہوں, میں نے نمبر دے دیا جی 6. اب 6 n میں اسٹور ہو جائے گا, n کو جب 2 پہ ڈیوائڈ کیا جائے گا تو ریمائنڈر زیرو کے برابر آ جائے گا, تو نمبر از ایون. تو یہ تو ایگزیکیوٹ ہو گیا, یعنی کہ ہمیں ڈسپلے ہو گیا. بٹ اگر میں کوئی نمبر ایسا نمبر دیتا ہوں جیسے 5 ہے, 5 نمبر سوری یہ کیا نمبر اس ایون دیکھیں, دوبارہ چیک کرتے ہیں اس کو, یہ فالٹ آ رہا ہے کوئی, تو یہ دیکھیں نمبر ایون نہیں ہے. مین کہ اگر آپ اس کو کوئی ایسا نمبر دیتے ہیں جو ایون یعنی کہ ایون نہیں ہے تو کچھ بھی ڈسپلے نہیں ہوتا. تو یہ یعنی کہ ون وے یعنی کہ سمجھ لے کہ اسٹیٹمنٹ ہے. اگر آپ کی کنڈیشن ٹرو ہے تو آپ کو یعنی کہ کچھ نہ کچھ ڈسپلے ہو جائے گا, اگر آپ کی کنڈیشن ٹرو نہیں ہے تو کچھ بھی ڈسپلے نہیں ہوگا.
देखे, जैसे मैंने नंबर दिया जी 8 दे दिया, ठीक है। उसके बाद कुछ प्रोग्राम हम करते हैं, सिनेरियो कुछ इस तरह से है, हम कहते हैं जी कि हम 5 नंबर लेते हैं, उसमें से बताना है कि नंबर बड़ा नंबर कौन सा है और छोटा नंबर कौन सा है। इंट ए कॉमा बी कॉमा सी कॉमा डी कॉमा ई, फिर मैं कहता हूँ जी ए इज इक्वल टू बी है, बी इज इक्वल टू सी है, और बल्कि इनको सी एन ही करा लेते हैं, बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। सी आउट एंटर 5 सी एन ए बी सी, उसके बाद जी डी है, उसके बाद ई है, ठीक हो गया जी। पहले देखते हैं जी 5 नंबर हमने सी एन करा लेते हैं यहाँ से, 1 2 3 4 5। अब हम चाहते हैं कि सिंपल इफ के थ्रू हम चाहते हैं कि इसमें से हमें बताए कि वो नंबर कौन सा बड़ा नंबर है और कौन सा छोटा नंबर है। हम दो वेरिएबल लेते हैं मैक्स और मिन के नाम से, मिन इज इक्वल टू मैक्स इज इक्वल टू ए। हम पहले नंबर को फर्ज कर लेते हैं, वही मिनिमम नंबर है वही मैक्सिमम नंबर है। फिर हम कहते हैं इफ अगर हमारा जो है ए सॉरी बी, अगर बी हमारा छोटा है किसे मिनिमम से, तो क्या करे जी मिन इज इक्वल टू बी हो जाए, ठीक है। और उसके बाद फिर हम कहते हैं जी कि इफ अगर हमारा सॉरी सी छोटा है मिन से, तो क्या हो जाए मिन इज इक्वल टू सी हो जाए। इफ हम कहते हैं जी कि डी अगर छोटा है, अगर डी छोटा है मिन से, तो क्या है जी मिन इज इक्वल टू डी हो जाए। इफ ई छोटा है मिन से, तो मिन इज इक्वल टू क्या हो जाए ई हो जाए। और एंड पे हम कर देंगे सी आउट मिनिमम मिनिमम नंबर इज, उसको हम यहाँ पे शो करा देंगे। सेव करते हैं, सेव करने के बाद इसको रन करते हैं। 1 है 2 है 3 है 4 है। अब देखें उसने कह दिया मिनिमम नंबर क्या जी 4 है। अब लेट्स सपोज मैं यहाँ पे कुछ यानी कि ना क्या करता हूँ, यहाँ पे कमेंट्स के अंदर कुछ नंबर जो है ना एग्जांपल फर्ज कर लेता हूँ 1 2 3 4 एंड 5। अब देखने में इसमें सबसे छोटा नंबर कौन सा है, 2 है। हमने क्या ए में 4 चला जाएगा, बी में 5 चला जाएगा, सी में 2 चला जाएगा, डी में 7 चल जाएगा, 8 किस में चल जाएगा, ई में चल जाएगा। अब हमने क्या दिया ए में कितना 4 है, 4 जो है ना मिक्स मैक्स को मिल गया और मिन को मिल गया। अब मिन में कितना है 4 नंबर। फिर हमने क्या दिया बी छोटा है मिन से, तो बी में नंबर कितना है 5 है और मिन में कितना है यहाँ पे 4 है। तो कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी, ये वाला काम हमारा नहीं होगा, बल्कि बी की वैल्यू ट्रांसफ़र नहीं होगी मिन को। फिर अगली वाली कंडीशन पे चल जाएंगे, वो कह रहा है सी छोटा है मिन से। अब सी में कितना नंबर है 2 है, यहाँ पे क्या आ जाएगी 2 है, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा 2 इज़ लेस देन 4, कंडीशन ट्रू है। अगर कंडीशन ट्रू है तो सी वाला नंबर किस में चल जाएगा मिन में चल जाएगा, मिन क्योंकि हमें पता है कि वेरिएबल में एक वक्त में एक ही वैल्यू स्टोर होती है, तो ये वैल्यू सी की मिन की चेंज हो जाएगी। फिर हम चेक करेंगे डी इज़ लेस देन मिन, अब डी में कितनी वैल्यू है जी, डी में हमारे पास 7 है और मिन में हमारे पास कितना है 2 है, ये कंडीशन हमारी फॉल्स हो जाएगी, डी की वैल्यू ट्रांसफ़र नहीं होगी। उसके बाद हमारी कंडीशन आ जाएगी ई जो है ना छोटा है मिन से, ई में कितना है जी 8 है और मिन में कितना है 2 है, तो ये भी कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, ई की वैल्यू ट्रांसफ़र मिन को नहीं होगी और मिन में अभी कितना नंबर है 2 है, तो 2 यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका डिस्प्ले हो जाएगा। इसी तरह जहाँ से हमने मिन को तलाश की है वैसे हम मैक्सिमम को करेंगे। अब हम क्या करेंगे इन्हीं चीज़ों को बल्कि कॉपी कर लेते हैं, सॉरी यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर लेते हैं और इसको यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं। अब हम इसको कंडीशंस को उल्टा देंगे, अगर तो बी बड़ा है मैक्सिमम से, तो बी की वैल्यू जो है ना किसको ट्रांसफ़र हो जाएगी, मैक्स को ट्रांसफ़र हो जाएगी।
अगर सी की वैल्यू बड़ी है किससे, मैक्स से, तो सी की वैल्यू किसको ट्रांसफ़र हो जाएगी, मैक्स को ट्रांसफ़र हो जाएगी। अगर डी की वैल्यू बड़ी है मैक्स से, तो डी की वैल्यू किसको ट्रांसफ़र हो जाएगी, मैक्स को। अगर ई की वैल्यू बड़ी है मैक्स से, तो ये मैक्स को ट्रांसफ़र हो जाएगी। इस तरह अगर ई की बड़ी वैल्यू है तो ई की वैल्यू किसको ट्रांसफ़र हो जाएगी, मैक्स को। तो इसी तरह हम जिस तरह हमने मैक्स को मिनिमम को शो कराया, वैसे ही हम क्या करेंगे, सी आउट मैक्सिमम नंबर इज, यहाँ पे क्या आ जाएगा, मैक्स आ जाएगा। और यहाँ पे हम इसको एंड लाइन का फंक्शन यूज़ कर लेते हैं। ये हमारे पास नंबर जो थे, जैसे हमने यहाँ पे नंबर लिए भी हुए हैं, हम इनमें मैं देता हूँ जी 4 है, उसके बाद 5 है, उसके बाद क्या जी 2 है, उसके बाद क्या जी 7 है, उसके बाद क्या जी 8 है। ये देखें मिनिमम नंबर इज 2 एंड मैक्सिमम नंबर इज 8। अब देखें मैक्सिमम में कैसे है ये काम होगा, मैक्सिमम में पहले नंबर कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा, क्योंकि ए की वैल्यू कितनी है, 4 है, 4 मैक्सिमम में आएगा। अब वो कह रहा है बी बड़ा है मैक्सिमम से, बी की वैल्यू कितनी है, 5 है, और मैक्सिमम की कितनी है, 4 है। तो यहाँ पे कंडीशन जो बन जाएगी वो बन जाएगी कि 5 बड़ा है 4 से, ये कंडीशन ट्रू है, तो बी की वैल्यू मैक्स को ट्रांसफर हो जाएगी और मैक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ पे 5 हो जाएगी। अब मैक्स की वैल्यू चेंज होकर यहाँ पे 5 हो जाएगी, और अब दोबारा कंडीशन हमारी बन जाएगी कि 2 बड़ी है 5 से, कंडीशन फॉल्स होगी, कंडीशन फॉल्स है तो आप नीचे मूव कर जाएंगे। फिर वो चेक करेगा कि डी इज़ ग्रेटर दैन मैक्स, डी में कितना है जी 7 है, और मैक्स में कितना है जी 5 है, तो ये कंडीशन जो है, सॉरी ये कंडीशन आपकी ट्रू हो जाएगी। जैसे कंडीशन ट्रू हो जाएगी, डी की वैल्यू किस में चल जाएगी, मैक्स में, डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 7 हो जाएगी। और फिर ई में कितनी वैल्यू है जी, ई में आपकी वैल्यू है 8 और मैक्स में कितनी वैल्यू है, 7 है, तो ये कंडीशन भी ट्रू हो जाएगी और ई की वैल्यू जो है ना मैक्स को ट्रांसफ़र हो जाएगी, और लेटेस्ट वैल्यू जो मैक्स की है ना वो कौन सी हो जाएगी, वो 8 हो जाएगी, और वो वैल्यू जो है ना आपको यहाँ पे शो भी हो जाएगी। यानी कि देखिए 4, 5, 2, 7 और तो आज के लेक्चर को इधर भी एंड करते हैं, उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। तो नेक्स्ट लेक्चर तक बाय बाय, ओके।